भाई कमेंट करके बताओ सिरसा में जो बंदे रहते हैं, सिरसा में जितने पेट्रोल पंप है, सबसे अच्छा पेट्रोल पंप कौन सा है भाई, जहाँ सबसे अच्छा पेट्रोल मिलता हो। ठीक है भाई अब स्टंट करने वाला है, गिरियो मत भाई। ये क्या ओके गाइस बाय। ओके ब्रो। सो गाइस अभी खड़ा था भाई आरे की तरफ, तो भाई आया अपना। तो भाई आप सभी कमेंट करके बताओ भाई इसके साथ RS 200 की ड्रैग लगाई जाए या इसके साथ BMW G3 10R की ड्रैग लगाई जाए। ओके